हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। और मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग होंगे सेफ़। गाइस, एक टिप है बेहतरीन। तो आपको करना क्या है, जो भी बाहर गाड़ी खड़ी करते हैं, आप पार्क करते हैं, तो गाड़ी को कवर मत करिए दिवाली के सीज़न में, जो भी 5-6 दिन का टाइम है उसके बीच में, क्योंकि जितनी भी आग लगती हैं पटाखे से वो कवर पे जल्दी पकड़ लेती हैं और आपकी गाड़ी का बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। तो मेजर लॉस से बचने के लिए अपनी गाड़ियों पे कवर मत वेयर करिए। 5-6 दिनों की बात है, ऐसे ही खड़ी कर लीजिए, घर के अंदर खड़ी करिए, सबसे बेस्ट तो यही रहेगा। आप किसी सुरक्षित जगह खड़ी करिए। बाकी ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेटिव शॉर्ट्स के लिए ऑटोमोबाइल को फॉलो करिए एंड सब्सक्राइब करिए।